4 खतरनाक अलार्म क्लॉक जो आपके नींद उड़ा देंगे। नंबर 1, रनिंग अलार्म क्लॉक। ये अलार्म क्लॉक आपको सुबह उठने पर मजबूर कर देगा। अगर आप इसके अलार्म के बजने से नहीं उठते हैं तो ये आपके पूरे घर में घूम घूम के शोर मचाने लगेगा, जिससे आपको बेड से उतरकर इसे बंद करना पड़ेगा। नंबर 2, शूटिंग गन अलार्म। ये अलार्म क्लॉक बहुत ही यूनिक है। ये तब तक बजता रहेगा जब तक आप अपने बिस्तर से उठकर इस गन से इसके बीच में शूट नहीं करते हैं। नंबर 3, रगी अलार्म क्लॉक। ये अलार्म क्लॉक बहुत ही कमाल का है। ये आपको बिस्तर से उठाकर ही मानेगा, क्योंकि जब तक आप इस अलार्म क्लॉक पर खड़े नहीं होंगे तब तक ये आपके घर में शोर मचाता रहेगा। नंबर 4, स्क्विड गेम अलार्म क्लॉक। ये अलार्म क्लॉक बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि अगर आप इसके अलार्म के बजने के बाद उठते नहीं हैं तो ये सीधे आपको शूट कर देगा।